आज बनाएंगे चिकन मसाला फ्राई। सबसे पहले इसमें हल्दी, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर, लाल मिर्ची, मैदा, चावल का आटा और इसमें जीरा, लहसुन और अदरक और दही से इसमें मैरिनेट करेंगे। करने के बाद एक एक करके इसको टोकरी में डालेंगे। डालने के बाद इसमें एक कढ़ाई में रिफाइंड ले लेंगे। लेने के बाद जब तक तेल गरम, फिर जब अच्छा से गरम हो जाए तेल तो फिर एक एक करके छोड़ देंगे इसको। तब तक मतलब लाल करते जाएंगे जब तक ये मतलब लाल नहीं हो जाता। फिर इसको लाल लाल करके उतार देंगे एक बर्तन में। और अच्छा लगा वीडियो तो लाइक सब्सक्राइब कीजिएगा मेरे चैनल।